एक जंगल में एक छोटा सा हाथी रहता था। उसका नाम गोलू था। गोलू को हमेशा लगता था कि वो बहुत धीरे चलता है, इसलिए वो थोड़ा उदास रहता था। एक दिन जंगल में अचानक आग लग गई। सारे जानवर डरकर इधर-उधर भागने लगे। गोलू धीरे धीरे ही चल रहा था, लेकिन उसने अपनी लंबी सूंड से सबको सुरक्षित रास्ता दिखाया। सभी जानवर सुरक्षित जगह पर पहुंच गए। तब गोलू को समझ आया, धीरे होना कमजोरी नहीं, अपनी खासियत पहचानना ही असली ताकत है। नीति: हर बच्चा खास होता है,